बार गबत के आगाज़ में एक संजीदा सवाल ये था कि इमाम की जिसमानी अदम मौजूदगी के बाद शीयों को किस रास्ते और किस मर्जा पर तकिया करना चाहिए ताकि वो सरगर्दानी का शिकार न हो यहीं पर इमाम अली नक़ी लादी आलाम का खसूसी किरदार नुमाया होता है इमाम अली नक्की इल्हादेलाम दसवें इमाम है और उस वक्त सभी जानते थे कि बारहवें इमाम में आसाम इख्तियार करेंगे और उस दौर में ज्यादा वक्त बाकी नहीं है इसलिए जरूरी था कि शियो के लिए एक ऐसा रास्ता तैयार किया जाए ताकि अगर वो इमाम की ज़ाहरी अदम मौजूदगी का सामना करें तो हैरान सरगर्दा न रहे यही वो मौका है जहाँ इमाम अली नक्वी इलाहादेही इस, इस बात की जमीन अनवार करने के लिए शी मशरे में आलिम के मकाम को इज्जत देते हैं यहाँ तक कि जब कोई आलिम मजलिस में दाखिल होता है तो हजरत उसके एहतराम खड़े हो जाते हैं मिसाल के तौर पर हजरत अब्दुल अजीम हसनी से खसूसी का इजहार करते हैं जहाँ आप फरमाते हैं अबुल कासिम कासिम आपका खैर मकदम है हज़रत अब्दुल अजीम इमाम हसन मुश्तबालाम के चौथी नस्ल के पोते हैं उनका औलाद इमाम होना यहाँ बहस का मरकज नहीं बल्कि असल मौजू उनका आलिम होना है रिवायात में हम पढ़ते हैं कि इमां आलम ने फरमाया हमारे बाद उलमा की तरफ रुजू करना यह एक बहुत अहम नुकता है जो इमाम हसैनकरी साम के भी नज़र आता है और हकीकत में यह गत के दौर के लिए एक वाज लाए अमल की तश्ल है ताकि शिया मुआशरा इमाम की ज़ाहरी अदम मौजूदगी में भी हिदायत के रास्ते से जुदा न हो